बाल्टी जल्द से बदले भी रहा। अगर आज वे साइड ठीक नहीं हुई ना तो पूरा मंदिर अंधेरे में डूब जाएगा। बेटा बाप में जाकर डर लगता है। मामी नौकरी नहीं करूंगा तो दवा कैसे आएंगे? भाई जल्दी करो, पूरा कुछ सामान खराब हो रहा है। सफाई परमा नहीं समझता हूँ, परमा तभी दवा पड़ सकती है। जगिए, अगर मुझे करीबी रहकर माने का स्वभाव बनना है तो और सीखना पड़ेगा। अब मैं सिर्फ लर्न ठीक नहीं करता, अब मैं अपनी और दूसरों की वमिटी भी चाला हूँ। नहीं बेटा, मैं क्या अपना खुद फिटनेस निभा रहा हूँ। आज तेरे चेहरे पर सुकून है क्योंकि अब अंधकार से नहीं, सब से भी दूर हो रहा है।